देखिए दोस्तों, आज हमारे पास आई है बोलेरो की BS6। इसमें इनका कहना है मीटर पे शो कर रहा है SCR DPF एरर। ठीक है, DPF एरर इस पर शो कर रहा है। आइए हम पहले दिखाते हैं मीटर। आइए देखिए मीटर पे शो कर रहा है 223 किलोमीटर और इनका चेक लाइट जल रहा है। अभी गाड़ी स्टार्ट करेंगे लेकिन बंद नहीं होगा वो लाइट। देखिए लाइट आ रहा करंट में और ये भी आ रहा है। आइए पहले इसको डायग्नोस करके देखते हैं। ये प्रो मैक्स है। प्रो मैक्स से हम लोग काम कर रहे हैं। अभी तक अच्छा टूल है, काम भी अच्छा करता है। इसको डायग्नोस कर रहे हैं। देखिए 3 फॉल्ट आ रहा है ना। पहले हम लोग इसको सीरियल वाइज चेक करेंगे। इसका पहले DPF टैंक लेवल चेक करेंगे, गाड़ी में कितना यूरिया बचा है। सबसे नीचे आके देखिए दिख रहा है DPF टैंक लेवल टेम्परेचर। इसमें जाके देखेंगे, सेलेक्ट ऑल करेंगे और यहाँ देखिए 93.0.3 ग्राम यानी यूरिया गाड़ी में है। तो यूरिया रिलेटेड नहीं है। अब हम लोग इसका नोजल खोलेंगे, उसके बाद चेक करेंगे और उसके बाद इसको फायरिंग कराएंगे नोजल। ठीक है, आइए पहले नोजल खोलते हैं। देखिए नोजल खुल रहा है। उसको खुलवा के पहले उसका चेक करेंगे। उसमें ड्राई वहाँ पे जम जाता है यूरिया, वो भी देखना है यूरिया जमा हुआ है कि नहीं, उससे भी प्रॉब्लम आता है। और हाँ, इसको एक और चीज़ हम बताते हैं आपको। जब वो SCR आएगा ना तो एक और कारण है जो आदमी उसको पे ध्यान नहीं देता। वो पहला कारण देखिए, ये इसका एनवायरनमेंट टेम्परेचर सेंसर है। ठीक है, अगर ये भी नहीं रहेगा गाड़ी में तो वो SCR लिख देगा। ठीक है, अब पहले देखिए नोजल खुल रहा है। देखिए पूरा नोजल जाम है। इसी से आप समझिए कि नोजल में क्या हाल है। अंदर यूरिया जमा होगा। अब तो दिखाएंगे आप। ये देखिए नोजल पे देखिए, नोजल पे कार्बन जमा और इसके अंदर देखिए यही सब पूरा जम जाता है ना, उसके कारण SCR फॉल्ट आता है। चलिए अब इसको अब साफ करके अच्छा से, उसके बाद इसको टेस्टिंग करेंगे। खोल के साफ हो गया वो, तब इसका रूटीन टेस्ट होगा। रूटीन टेस्ट में क्या है कि टेम्परेचर इसको देखना है। गाड़ी का 80 टेम्परेचर रहेगा तब ये रूटीन टेस्ट होगा। फिलहाल देखिए इसका टेम्परेचर कितना है, 97 है। टेम्परेचर कमेगा, 80 का कमेगा, उसके बाद हम लोग रूटीन टेस्ट करेंगे। अब चलते हैं टैंक टेम्परेचर देखते हैं घमा कि नहीं। आइए देखिए टेम्परेचर कम गया है। ठीक है, 80 हो गया है। जब तक ये 80 नहीं होगा ये एक्सीक्यूट करके आएगा ही नहीं। इसको एक्सीक्यूट करेंगे और सबसे पहला चीज़ हम लोग पहले फर्स्ट फिलिंग टेस्ट करेंगे। कोई भी टेस्ट करने से पहले फर्स्ट फिलिंग टेस्ट करना ज़रूरी है। देखिए फर्स्ट फिलिंग टेस्ट ओके। लोग फिर से जाते हैं एक बार, एक्सीक्यूट दाबते हैं, फेल्ड हो जा रहा है। प्रेशर पे प्रेशर टेस्ट करते हैं। देखिए प्रेशर पे प्रेशर टेस्ट चालू है। देखिए नोजल फायरिंग कर रहा होगा नहीं। दोस्तों इसमें हम लोग प्रेशर पे प्रेसिंग टेस्ट और फर्स्ट फिलिंग टेस्ट कर रहे हैं तो फेल्ड हो जा रहा है। तो इसको देखिए रीड करने पे क्या फॉल्ट आ रहा है। ये DPF ओवर प्रेशर एरर विथ फास्ट डिवोजिंग अपर प्रेशर थ्रेशोल्ड। इसका मतलब इसका डोजर तक यूरिया जहाँ पा रहा है लेकिन डोजर फायरिंग नहीं कर पा रहा है, इसीलिए हमारा फेल्ड हो जा रहा है। देखिए फिर से भी करेंगे, अगर आप देख सकते हैं फिर से करेंगे, फेल्ड हो जाएगा। फेल्ड वो प्रेशर टंकी का मोटर दे रहा है लेकिन उसके बाद वो यूरिया नोजल फायरिंग नहीं कर पा रहा है, इसी कारण से वो फेल्ड हो जा रहा है।
तो ये जो फॉल्ट कोड है ना, ये हटेगा, तब जाके वो SCR अपना हमारा काम करेगा रूटिंग। अभी तो ये हट गया, देखिए ये हट गया। अब इसको हम फिर से रूटिंग टेस्ट करेंगे, ठीक है। रूटिंग टेस्ट किए, फेल। प्रेशर किए, ये भी फेल। निकाल के रूटिंग टेस्ट किए हैं तो ये फायरिंग मतलब गिर रहा है, यूरिया आ रहा है। ये डोजर का प्रॉब्लम है, डोजर का फॉल्ट है। तो हम लोग इसको डोजर को तो इससे सर्विस होता नहीं है, फिर भी ट्राई करके देखेंगे, नहीं तो उसमें दूसरा डोजर लगेगा, उसके बाद ये फॉल्ट हटेगा। चलिए इस पर काम करते हैं, दूसरा डोजर इंतजाम करते हैं। पहले इसको साफ़ करके देखते हैं। ये हम लोग पुराना वाला चेंज कर दिए, दूसरा लगा दिए। आ रही है तो दूसरा नोजल लगा दिए। पुराना वाला ये है और वो दूसरा है। अब फिर टेस्ट करके देखते हैं कि अब होता है कि नहीं फायरिंग। उस टाइम फेल्ड हो जा रहा था, देखिए। अब ये कैसे हो, देखिए नोजल फायरिंग करने लगा। लॉक नहीं हुआ है ठीक से, इसको देख लगा। फायरिंग करना वही उस टाइम नहीं हो रहा था। तो देख सकते हैं यहाँ ये सक्सेसफुल हो गया, हमारा नोजल पे फायरिंग आ गया। जो पहले नहीं था, पुराना वाला ख़राब था, इसके कारण नहीं आ रहा था। अब इसके कारण वहाँ पे मीटर में शो कर रहा था, देख। तो हम लोग फॉल्ट पता चल गया। अब नोजल का फिट हो रहा है। उसके बाद हम लोग एक बार DPF लीक टेस्ट भी कर लेंगे कि कहीं से लीकेज है या नहीं। देखिए लीक टेस्ट चालू है। अगर कोई भी फॉल्ट रहेगा या कहीं से लीकेज रहेगा तो यहाँ अबाउट लिख देगा, या नीचे से वो देखना है कहीं से यूरिया लीक हो रहा है या नहीं। फिलहाल हम लोग का तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, क्योंकि हम इंजेक्टर से था, इंजेक्टर चेंज हो गया। अब उसको लगा के गाड़ी को एक बार रिजनरेशन कर देंगे या गाड़ी को चला देंगे, वो मीटर पे से हट जाए। ठीक है, देखते हैं आगे। तो रीसेट मारेंगे स्पेशल फंक्शन में जाके। सब कुछ कर लिया तो उसको SCR रीसेट मारेंगे, उसको रीसेट मारेंगे। सक्सेसफुल हो गया, सब सक्सेसफुल होना चाहिए। इसको भी करेंगे, सारे को एक बार रीसेट मार के उसके बाद गाड़ी को चलाना है। अभी चलेंगे ट्रायल में। गाड़ी को रनिंग करा दिए। अब देखिए कि मीटर में लाइट होता कि नहीं। ठीक है, आइए मीटर दिखाते हैं। आइए देखिए भाई, आपको मीटर दिखाते हैं। सुनो ना, लॉक गियर वाला दूगो हुआ, एकरा बैठा के देखिए मीटर बंद लगा दिया हूँ गाड़ी। अब गाड़ी को हम लोग डायग्नोस कर रहे हैं। आप लेके आइए गाड़ी, हम जा रहे हैं। सामान इसी में है मेरा। BS6 MD1 रेप फॉल कोड। देखिए सब हिस्ट्री हो गया, ये सब करंट था ना, सारा हिस्ट्री हो गया। इसको एक बार क्लियर कर देंगे। देखिए नो ट्रैवल कोड 00, मीटर में सारा लाइट बंद है। गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गया। तो इससे आपको ये समझ में आया कि आपको यूरिया का जब वो SCR फॉल्ट आए तो आपको ये सब सीरीज़ बाय सीरीज़ आपको करना है। उसके बाद ये फुल कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। आगे ऐसा प्रॉब्लम आते रहेगा तो आपके लिए हम हैं, आपको अलग अलग वीडियो बनाते रहेंगे और आपको सिखा। ऐसा नहीं कि कोई और गाड़ी है, वही गाड़ी है। इसको रनिंग कराएं गाड़ी को, तब जाके वो गाड़ी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब करिए।